दोस्तों लंबू अपने बीबी को लेकर गोद में जाने लगती है। तभी लंबू पानी में गिर जाते हैं और उसके बीबी को बहुत जोर से चोट लग जाती है। फिर मोटू अपने बीबी को गोद में लेकर जाने लगता है, लेकिन मोटू अपने बीबी को पानी के उस पार टपा देता है। यह देखकर लंबू ताली बजाने लगता है और लंबू बौने को चैलेंज करता है, लेकिन बौने को देखकर सभी हंसने लगते हैं। तभी बौने की बीबी उसे पानी के उस पार ले जाने के लिए बोलती है, लेकिन बौना व्यक्ति अपने बीबी को मना कर देती है। यह देखकर सभी बौना पर हंसने लगते हैं, लेकिन जो बौना की बीबी करने वाली है वह देखकर आप भी बौना के फैन हो जाएंगे। बस भोलेनाथ से हम यही प्रार्थना करते हैं जो इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे, उसकी हर सपना पूरी हो जाए और उसके माता पिता की उम्र 100 साल बढ़ जाए। अपने माता पिता के लिए सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं दोस्तों। बट बौना की बीबी बौना को कंधे पर उठाकर पानी में टप जाती है। यह देखकर लंबू बहुत रोने लगता है।